Okay, so let's proceed ahead with your group discussion and let me give you the topic for GD. This GD we are doing for your upcoming group discussions in different PSUs, including IUCL. And the topic is, GD topic is environmental changes, due to global warming. Environmental changes due to global warming. That is the name of the topic. Environmental changes due to global warming. Just go through this. Right. So everybody has written the topic, environmental changes due to global warming. Environmental changes due to global warming. That is the name of the topic. Think for a while and then we start. It is a group discussion. Yes, sir. What is the topic? I have joined. Environmental changes due to global warming. Environmental changes due to global warming. I have written it also. It must be visible to you. Environmental changes due to global warming. One plus, what is your name? Gayatri, sir. Gayatri. Okay, so let's proceed ahead now. Let's start the GD. So, good evening, all of you. So, today's topic is environmental changes due to global warming. So basically, when we'll think about those global warming kind of thing stuffs in our mind, the first environmental changes which we definitely will going to see is about the temperature changes that was warming day by day in our Earth surrounding systems. So with related to that, in addition to that, there are lots of atmospheric changes that are basically due to global warming. That may be when we'll talk about the ozone layer depletion or any pollution scarcities or any using of the plastics, non-biodegradable products kind of things, or using of CFC gases. So there are lots of things which we are using in our day-to-day life, and that causes this global warming. And due to this, there are lots of changes is going on in our environment nowadays, and it will keeps rising day by day also. So basically our discussion should be about the causes or the do's and don'ts, what we are doing and what we should not do about this. And regarding, in addition to that, we should have some healthy discussion about that and some conclusion also, because the conclusion is very important. That may be based on our awareness or anything. So yes, basic conclusion is very much deep into that. So let's talk about the global warming. How can we solve this problem? Okay, first, what is global warming? It is the entrapment of greenhouse gases which leads to increase of the temperature. So basically, the main causes of the global warming is due to greenhouse gas. So first of all, in the cause, we have to think of the causes which leads to the global warming. Yes. One we can say that vehicular emissions and emission from the plants or human beings also. So apart from this, there can be other reasons.
Basically, due to the rising of factories or the companies, which right now it was increasing day by day. From there, the pollution, harmful gases are coming. In the last two centuries, the growth of population, increase in industrialization, rapid use of electronic appliances. These are common reasons that we face global warming nowadays. कुछ बहुत सारे आईलैंड है, न्यूजीलैंड का कुछ पार्ट है जो ऑलरेडी डूब गया है, अपने इंडिया के जो आसपास की जो पार्ट है वो भी बहुत सारा डूब गया। ये बहुत बड़ा रीजन है कि धीरे धीरे सी का लेवल बढ़ रहा है, तो ये कहीं ना कहीं बहुत सीरियस टॉपिक है। और ग्लोबल वार्मिंग से टेम्परेचर बढ़ गया है, तो उससे भी अपनी नॉर्मल लाइफ भी, जैसे कुछ जगहों पे फसलें होनी कम हो गई है क्योंकि टेम्परेचर ज्यादा राइज होता है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। कहीं कहीं पे प्रोडक्टिविटी भी बढ़ी है, जैसे हरियाणा साइड में ग्लोबल वार्मिंग की वजह से कुछ बढ़ा भी है प्रोडक्टिविटी, पर उसके कंपेयर में जो लॉस हो रहा, जो ज्यादा ज्यादा एरिया में फसलें कम हो रही है, तो ये एक बड़ा इफेक्ट है। उनकी प्रोडक्शन बढ़ रही है, increase in the production is for short term, and in long term we can see that there will be negative impact. No, overall there is a loss only. Overall, due to global warming, overall there is a loss only. Yes, loss. I can agree with this point. I think I want to add one point. Due to global warming, and I disagree with this. I think I want to add one more of the point. Due to the global warming, there is a direct ozone layer depletion. Ozone layer depletion. Yes. जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर था वो भी डिमोलिश होना स्टार्ट हो गया, लाइक ट्रेन्स और जो भी रोड्स वगैरह थी तो वहां पर डिमोलिश। और इसके अलावा भी कुछ यूरोपियन कंट्रीज हैं, इसका इफेक्ट काफी इफेक्ट देखने को मिला है ग्लोबल वार्मिंग का, तो एक टेम्परेचर राइज होता है। और इसकी वजह से जो हमारे ड्रिंकिंग वाटर है वो भी अवेलेबल नहीं होगा, बहुत thing aap logon note kiya hoga, there is a peculiar thing you should have note ki due to this global warming the temperature is increasing, humidity is increasing day by day, so what will go irregular floods are coming nowadays. Let me, okay, one thing the point, what the point which I want to clarify, that due to global warming the temperature is increasing, humidity is increasing, some unbalance will be there in our environment society. So what will going, we are affording ACs, so we are using ACs, 2-3 ACs in our room, and due from that AC will the CFC gases are released, chlorofluorocarbon, and it will and adversely it is again improving the global warming. Is going to atmosphere interacting the global warming direct impact of global warming is on the climatic change. We have seen how the climate melting of polar ice directly affect on the human health, that the directly effect on the ACs are directly effective on the humans. That's why the AC are nowadays lot of useful in the farm. So chlorofluorocarbon is as CFCs. Yes. रेन का साइकिल होता है वो बिल्कुल डिस्टर्ब हो जाता है। जैसे हम पाकिस्तान में देख सकते हैं फ्लड की प्रॉब्लम इसी की वजह से हो रही है, क्लाइमेट चेंज की वजह से हाफ ऑफ द कंट्री रीजन है, और क्लाइमेट चेंज ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ही होता है, क्योंकि टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो आसपास का क्लाइमेट भी चेंज होगा, तो इसकी वजह से जैसे फ्लडिंग और ड्रॉट ये सब आने के चांसेस होते हैं। इसकी वजह से ओशन इकोसिस्टम भी
ग्लोबल वार्मिंग हम लोग ह्यूमन बींग्स पे पढ़ ही गया है लेकिन इसके साथ साथ एनिमल्स पे भी पड़ रहा है क्योंकि हम देख प्लांट्स आल्सो फर्टिलिटी ऑफ द फार्मर्स इज डिक्रीजेस दैट्स व्हाई द एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ द सी मेनी ऑफ द एनिमल्स आर एक्सटिंक्ट नाउअडेज One of the main cause, I think it is the root cause, I think. It is the population. Because when population, जब भी population बढ़ रहा है तो population के हिसाब से क्या हम लोग का यूटिलिटी अब यूटिलाइजेशन भी वैसे हो रहा है जैसे कि पहले 10 घर हुआ करते थे अभी 1000 लोग हैं तो 1000 लोग के लिए घर चाहिए उसके लिए जगह चाहिए तो क्या हो रहा है डिफोरेस्टेशन हो रहा है पेड़ काटे जा रहे हैं तो फिर और उन्हीं अपन जितना जितना काट रहे हैं अगर उतना वापस फॉरेस्ट लगा दे तो हाँ पॉपुलेशन प्रॉब्लम नहीं है प्रॉब्लम है जैसे क्योंकि जो भी ये ट्रीज वगैरह होते हैं वो CO2 एब्जॉर्ब करते हैं तो अगर CO2 एमिट करते हैं और हम एब्जॉर्ब करने वाले प्लांट्स को ही रिमूव कर रहे हैं तो इसकी वजह से तो टेम्परेचर और डिक्रीज होगा एंड जाते हैं उनके भी कुछ ब्राई प्रोडक्ट्स होते हैं कुछ मटेरियल्स होते हैं जो हम लोग वहाँ पर जैसे फायर के जैसे वो एग्जॉस्ट हो रही है साथ साथ भी जाता है तो ऑब्वियसली वो स्पेस पे ही है तो वो ओजोन लेयर के आसपास ही उड़ता है जैसे कि हम लोग का सैटेलाइट वहाँ घूमता है तो उसकी वजह से जो सब गैसेस होती है उसकी वजह से ओजोन लेयर में डिप्लीशन आता है थोड़ा दिक्कत आती है ओजोन लेयर पे भी उसमें भी कुछ दिक्कत आता है ओजोन लेयर पे लेयर जब हम लोग मीथेन गैस बहुत ज्यादा निकलती है कैटल ग्रेजिंग करने से और राइस फील्ड से एंड मीथेन वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम है ग्लोबल वार्मिंग में जो कचरा होता है वो भी बंद करते हैं सोलंकी जी बोलिए प्लीज अभी अभी हमने जो बहुत सारे कॉज के बारे में बात कर ली कि कैसे कैसे मतलब इन्वायरमेंट चेंज हो रहा है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से तो अभी हमें हमें ये भी अभी हमें ये भी डिस्कशन करना चाहिए कि इसके लिए हमें हाउ कैन वी कंट्रोल पॉसिबल सॉल्यूशन क्या-क्या होते हैं यस सर सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं गवर्नमेंट का सोल्यूशन क्या हो सकता है हम लोग का पहला मेन इसमें सबसे पहला सॉल्यूशन तो यही हो सकता है कि हम फॉरेस्ट एरिया को इंक्रीज करते हैं सबसे पहला सॉल्यूशन जैसे होता है ना दूसरा हम ऐसा भी कर सकते हैं कि गवर्नमेंट स्कीम लानी है जिसके थ्रू जो पॉल्यूशन क्रिएट हो रहा है उसको किसी सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ मूव कर सके जैसे अभी जैसे कि कोल बर्निंग हमें रोकनी चाहिए उसकी जगह हमें न्यूक्लियर बेसिकली हमें रिन्यूएबल सोर्सेस ऑफ एनर्जी की तरफ बढ़ना चाहिए लेकिन हम लोग 100% से कर रहे हैं हम लोग 100% देखिए आप जैसे बोल रहे हैं कि रिन्यूएबल रिसोर्स को हम लोग ज्यादा प्रेफरेंस के ज्यादा यूज कर सकते हैं लेकिन नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स को भी हम लोग पूरा एलिमिनेट नहीं कर सकते अपने यूज से हम लोग को चाहिए नहीं कर सकते हमें रिप्लेस भी नहीं कर पाएंगे हाइब्रिड मॉडल लाना चाहिए इंक्रीज करना पड़ेगा हमें क्योंकि रिन्यूएबल हो रहा है ग्रेजुअली ग्रेजुअली हमें हाइब्रिड मॉडल बनाना चाहिए हम लोग यहां पे देखिए अभी लास्ट क्यू एंड जो आई थिंक फ्रेंड्स आई थिंक हम इसमें ऐसा भी कर सकते हैं कि जैसे I think we should let Tejas speak for some time. ठीक है सबसे पहली बात द फर्स्ट कंक्लूजन जो एक अगर कुछ रीजंस अगर हम लोग कुछ रेक्टिफाई कुछ कंट्रोल करना चाहते हैं तो पहला पॉइंट यही रखना चाहिए कि जैसे कि एक आदमी या एक जो भी है एक एक पर्सन अपने कंट्री में से एक पर्सन एक पेड़ लगाए एक पेड़ लगा वन मैन वन मतलब एक होना चाहिए हम लोग लॉन्च गवर्नमेंट को पॉपुलेशन कंट्रोल करना चाहिए गवर्नमेंट को पॉपुलेशन अंडर कंट्रोल करना चाहिए पॉपुलेशन कंट्रोल की बात नहीं अभी हम पॉपुलेशन कंट्रोल की अमर ने बहुत अच्छा पॉइंट बोला है हम इसमें अमर के पॉइंट में एक और पॉइंट ऐड करना चाहूंगा कि हम इसको एज अ कैंपेन यूज कर सकते हैं जैसे कि मामा अर्थ ने किया हुआ है कि एक प्लांट लगाते हैं जब हम उनके प्रोडक्ट लेते हैं हम इसको ऑनलाइन बहुत लगाइए हाँ तो हम इसको एज अ ऑनलाइन कैंपेन कर सकते हैं इन्फ्लुएंसर्स को बोलकर
महाराष्ट्र सीएम कैंपेन में देखिए, कैंपेन में सबसे अच्छी बात है इसको कैंपेन में डाल सकते हैं, लेकिन एक छोटा सा कुछ जैसे रिवार्ड प्राइस जैसे कुछ एक रखना चाहिए, जैसे हम लोग सर्टिफिकेट्स दे रहे हैं या उनके नाम को जैसे हम लोग हाईलाइट कर रहे हैं ऑनलाइन हर जगह उनको थोड़ा एडवर्टाइज कर रहे हैं, तो उसमें क्या होता है एक मोटिवेशन आता है, एक पॉजिटिविटी चारों तरफ आती है कि अरे यार वो भी पेड़ लगा रहा है, इतने लोग लगा रहे हैं, मेरे घर के पास लगा रहे हैं तो यार मैं भी एक लगा लेता हूँ। बेसिकली ट्रेंड बना सकते हैं। गवर्नमेंट ने 2015 में पेरिस मीट हुई थी, उसमें दो तीन स्टेप बोले गए थे कि 2030 तक हम 30-35% तक इमिशन इंटेंसिटी कम रिडक्शन कर सके, उसमें से हमने अभी तक 25% अचीव कर लिया है। दूसरा प्लान ये था कि 2030 तक हम 40% इलेक्ट्रिसिटी बाय नॉन फॉसिल फ्यूल से हम कर सकते हैं, और अभी तक हमने अचीव किया कर लिया है, 38% तक हमने अचीव कर लिया, मतलब जो बहुत अच्छी बात है। और एक पॉइंट है, कलंकी जी, और पॉइंट है 2023 की बात कर रहे हैं, 3 बिलियन जैसे कि हमें 2.5-3 बिलियन टन तक CO2 रिडक्शन करना है, जो हम लोग अगर हम लोग बात जो फैक्ट्री की कर रहे हैं तो ऑब्वियसली एज ए पॉपुलेशन बढ़ रही है, सबको जॉब चाहिए, सबको फैक्ट्री में जाकर काम करना है, तो ऑब्वियसली नंबर ऑफ फैक्ट्रीज बढ़ रही है, वहां से एमिशन हो रही है, तो उस एमिशन को भी कंट्रोल करना चाहिए। जैसे हम लोग का जैसे ईएसपी पावर प्लांट में मैं जॉब करता हूँ, पावर प्लांट मुझे पता है एक ईएसपी सेक्शन होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर सेक्शन होता है, उसमें क्या होता है उतने ही उनको प्यूरीफाई करके उस एयर को जो भी एयर को हम लोग को बाहर छोड़ना है उसको हम लोग प्रॉपर प्यूरीफाई करके एक मेजर होता है, गवर्नमेंट का मेजर है वहां पर कि इस डेंसिटी से इट वो जो है जो भी कार्बन एमिशन होता है उसके कार्बन रैप्चरिंग यूनिट्स चाहिए हमको। नहीं यूनिट नहीं, नहीं नहीं आप समझ रहे हैं, वहाँ पर एक मतलब गवर्नमेंट के नॉर्म्स के हिसाब से एक पर्टिकुलर प्लांट का जितना मतलब जितना वो लोग प्रोडक्शन जितना प्रोड्यूस कर रहे हैं और जितना वेस्ट हो रहा है और जितना वेस्ट हो रहा है और वो कितना वो एटमोस्फेयर पे छोड़े उसका एक मेजर है। जैसे कुछ डेंसिटी जैसे मैं जो पावर प्लांट में जॉब कर रहा हूँ वहां पर जैसे ईएसपी सेक्शन से जब चिमनी पास होता है वो जो एटमोस्फेयर गैस को जो एटमोस्फेयर छोड़ा जाता है एग्जॉस्ट गैस को तो उसका जैसे 2.5-3.5 ग्राम पर सेंटीमीटर को उसी डेंसिटी का ही केवल डस्ट उस एयर में अवेलेबल हो सकता है, उससे अगर ज्यादा होता है और एक है नंबर ऑफ व्हीकल्स यूज कम करना पड़ेगा थोड़ा, जैसे कि जो मोटरसाइकिल यूजिंग ऑफ व्हीकल्स को थोड़ा ये बात में मैं आपसे कहता हूँ कि अभी अभी कर सकते हैं और इसमें ऐसा कर सकते हैं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट हम ज्यादा यूज करें के लिए बताया था। और एक जैसे ई व्हीकल्स यूज करते हैं हम लोग ज्यादा करके पॉलिसी निकाली है, उसमें गवर्नमेंट ने ई व्हीकल के बूस्टिंग के लिए जो प्रचार किया है वो अच्छी पॉलिसी है। और एक और प्लान बताया गया कि उसमें इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान करके एक प्लान बनाया गया कि इसमें टोटल कम कर सकते वो सब बताया गया है। Thanks, I think we should increase the awareness of recycling of non-biodegradable waste. Because this is also... No, non-biodegradable can't be recycled, na, bro. नॉन बायोडिग्रेडेबल तो मतलब वो नहीं हो सकता ना, बायोडिग्रेडेबल हम लोग रीयूज कर सकते हैं, वी कैन प्रमोट रीयूज रिसाइकल टाइप ऑफ चीज। हां नहीं जैसे नॉन नहीं हां सर्कुलर इकोनॉमी तो जा सकती है, बायोडिग्रेडेबल हम सर्कुलर इकोनॉमी को प्रमोट कर सकते हैं। तेजा जी आप अगर नॉन बायोडिग्रेडेबल की बात करें तो हम लोग उसका यूज कम कर सकते हैं, जैसे प्लास्टिक्स होते हैं पॉलीमर्स वगैरह जो हम लोग आजकल जो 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 यूज हो ही रहे उनको उनको हम यूज करने के लिए रिसाइकल कर सकते हैं ना।
मतलब सर्कुलर इकोनॉमी को प्रमोट कर सकते हैं हम। ओके इसके अलावा साइक्लिंग प्रमोट कर सकते हैं और ऑप्शन के बारे में सोचना चाहिए। और एक गवर्नमेंट का इनिशिएटिव भी है कि आप व्हीकुलर इमिशन कंट्रोल करने के लिए आजकल 10% इथेनॉल का कॉन्सेप्ट भी चालू हुआ है, जिससे आपका इमिशन का भी वैल्यू अब कंट्रोल और बाय 2025 बिल्कुल 20% पुरानी गाड़ियों को जो हटाने का स्कीम आ रहा है वो हाँ, एक और पॉइंट ऐड करना चाहूंगा मैं। आईएसएल में उसमें जो बेस फोर में क्या था कि 50% पीपीएम था सल्फर का कंटेंट और अभी बेस में अभी 6% कर हाँ बिल्कुल। और जो और जो मैं जो और मैं जो पॉइंट बोला और मैं जो पॉइंट बोला था कि प्लास्टिक को जैसे हम लोग यूज करेंगे तो प्लास्टिक को हम रिप्लेस किससे कर सकते हैं, जैसे लीव्स आजकल का जो कॉन्सेप्ट भी सब हर जगह चला है कि लीव्स की चीजें बन रही है। जैसे आइसक्रीम में मार्केट में गया था तो वहाँ आइसक्रीम जो कप मिला था वो प्लास्टिक कप का नहीं था, वो पत्ते से एक लीव्स से बना के डिजाइन करके उसमें वो लोग आइसक्रीम दे रहे थे। जो लोकल लोकल प्लेयर्स है उनको भी फायदा मिलेगा जो लोकली वहाँ पे बिल्कुल बनाते हैं या मिट्टी के मटके बनाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल वो हम लोग एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं, वी कैन जनरेट एम्प्लॉयमेंट कर सकते हैं इस चीज को लेकर। द बायोडिग्रेडेबल प्रोडक्ट यू कैन यूज इन द farmers, then farm is the productivity rate is increases, that's why to give the product is appropriate and the natural product in give, that's why the health improvement is health improvement there. और add करना चाहते हैं जो ethanol blend agriculture का जो blended petrol use करते हैं तो उससे agriculture industry को भी हमारी boost मिलेगा। एक और पॉइंट है जो मुझे अभी एक कॉज में भी याद आ रहा है कि ग्लोबल कारण है कि फार्मर्स जो अब क्या करते हैं कि क्रॉप्स होने के बाद वो बर्न करते हैं, तो वो एक अवेयरनेस भी लाना हुआ कि उसको बर्न के जगह पे उसको डंपिंग अगर करेंगे तो उनका फॉइल भी फटा ही फार्मर्स को। आई वांट टू ऐड सम पॉइंट टू दिस बिकॉज़ अभी पीएम मोदी ने अभी 2G प्लांट वाला पानीपत डिपार्टमेंट में अभी किया है इनॉग्रेशन, क्योंकि उसमें क्या होता है जो भी फार्मर जो लोग वेस्ट का जो आप बोले अभी बर्न हो रहे हैं वो भी बर्न नहीं करेंगे और उसका यूज करके हम 2G इथेनॉल बनाएंगे और उसका हम फ्यूल हम यूज कर सकते हैं। वो एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जिसकी होगी अगर वो खुद का प्लांट की एनर्जी भी कंज्यूम करेगा तो ये भी अच्छा एक ऑप्शन है, सोलर रात में काम आ जाएगा इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। एक और मॉडल है कि हम जो अभी अर्बनाइजेशन हो रहा है उसकी वजह से मतलब सिटी में इंफ्रास्ट्रक्चर का अभी बूम हुआ है और सब में ये हो रहा है कि कंपटीशन बढ़ रही है कि हम मतलब ऊंची ऊंची इमारतें बढ़ा जाए और उसके वजह से उसमें क्या होता है कि टेम्परेचर का कंट्रोल इतना हो नहीं पा रहा है। उसके हम उसका सोल्यूशन ये ला सकते हैं कि हम जो अभी चाइना ने किया है कि उसमें हम स्टेप बाय स्टेप हम उसमें ही हम ग्रीन जो प्लांट है जो मतलब टेम्परेचर को कम कर सकते हैं वो सब हम कर सकते हैं और हम जो टेरेस पे भी हम जो पूरा गार्डन है वो सब हम कर सकते हैं उसके हिसाब से यूज ऑफ ग्रीन गार्डन टू ट्री गार्डन के बाद पॉपुलेशन देखिए पॉपुलेशन एक ऐसा चीज है पॉपुलेशन जब हम लोग को घर चाहिए ना हम लोग को घर चाहिए रहते हैं हम लोग तब ग्लोबल वार्मिंग सोचते नहीं लेकिन हमको उसमें हम लोग का कुछ कंट्रोल है ही नहीं कि हम लोग उस चीज पे लेकिन कंट्रोल हम ये चीज पे कर सकते हैं कि जैसे कि हम लोग जैसे कि मैं घर बना रहे तो 2-3 पेड़ में लगा दिया हर वीक के महीने में कभी हम लोग कैंपेन चला रहे हैं। भूटान को ऑलरेडी कार्बन नेगेटिव कंट्री डिक्लेयर किया जा चुका है क्योंकि वहां पर 2020 यस क्योंकि वहां पर 70% उनका इसके अलावा फॉरेस्टेशन पर ही है। इसके अलावा एक और आईडिया फिजिबल सॉल्यूशन हो सकता है वो आई थिंक दैट फॉरेस्टेशन इज मोस्ट फिजिबल सॉल्यूशन अमंग दीस। और इसके अलावा एक और सॉल्यूशन हो सकता है, आप बात कर रहे हैं कि ये ई व्हीकल्स या रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी यूज करने का इसमें समय लग सकता है। इसके अलावा लग सकता है
हाँ तो इसके शॉर्टकट करने की नहीं, फिलहाल फिलहाल ये व्हीकल ई व्हीकल अपने हमारी डिपेंडेंसी फॉसिल फ्यूल्स पर उनको कट करके इस पर शिफ्ट नहीं कर सकते हम, थोड़ा धीरे धीरे हम तक के लिए हम अपने फ्यूल्स को एफिशिएंट बना सकते हैं, हम फ्यूल्स ब्लेंडेड फ्यूल्स यूज कर सकते हैं सो दैट एमिशंस एटलीस्ट कम हो सके। हम लोग ज्यादा चीजें एलिमिनेट नहीं कर सकते, हम लोग बहुत सारी चीजें हम लोग एलिमिनेट कर ही नहीं पाएंगे, लेकिन कुछ कुछ कंट्रोल कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं बस। या हम लोग ये सोच सकते हैं कि हम लोग जो CH4 या मीथेन CO2 निकल रहा है जो भी एटमॉस्फेयर में, उसका हम कैसे यूज कर सकते हैं, हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं यूजेबल प्रोडक्ट में। ऐसे एग्जांपल में क्या हुआ गया, एयर प्यूरिफायर के तौर पर इस्तेमाल किया गया, जो भी इमिशन हो रहा है उसको यूजफुल प्रोडक्ट में कन्वर्ट किया जा रहा है। उसी तरह हम सारे वो कॉन्सेप्ट को यूज करके सारे शहरों में भी लगा सकते हैं, जिससे जो भी हम लोग का प्रोडक्ट जो इमिशन हो रहा है उसको यूजफुल प्रोडक्ट में अगर कन्वर्ट कर दे तो वो एनवायरमेंटल एक तरह से इम्पैक्ट, जैसे जैसे CO2 को हम यूरिया में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये जो भी हो ये यूजफुल प्रोडक्ट में उस तरह कन्वर्ट कर सकते हैं जिससे हम लोग का जो इमिशन है एटमोस्फेयर में उसको कंट्रोल में आ जाए। कंट्रोल में आ जाएगा बिल्कुल। और एक पॉइंट है कि जैसे हम लोग जो यूजिंग ऑफ एसी, जो एयर कंडीशनिंग आजकल जैसे कि एवरीबॉडी इज अफोर्डिंग एंड एवरीबॉडी इज यूजिंग ऑलरेडी, बेसिकली पहले एसी यूज ही नहीं होता था, अब लेकिन हर घर पे 2-3 एसी लगा रहता है हर घर पे, तो ऑब्वियसली आप सोचिए कि यूटिलाइजेशन उसमें सोचिए कितना CFC गैसेस होगा जो हर दिन एटमोस्फेयर पे जाकर वो मिक्स हो रहा है। मैं यहां पे एक पॉइंट बोलना चाहता हूं, उसके तो हम अल्टरनेटिव यूज कर सकते हैं, एसी यूज कर रहे हैं वो एक्चुअली अब हम लोग इको फ्रेंडली आर वी डन नो कर रहे हैं R131 132 that is of that is not eco friendly yes, so now we can conclude the topic the your topic is the environmental changes due to global warming, environmental changes you can give the solution like planting and the e-vehicle use most of the times and sometimes the maximum to the use the public transportation not the personal use of the vehicles, so that is the okay so कंक्लूडेड। दिनेश आपका तो कंक्लूजन स्टार्ट होने से पहले ही खत्म हो गया, कंक्लूजन शुड बी लॉन्ग, यू शुड टॉक अबाउट दिस एंटायर थिंग। अब मैं एक एक के पास आऊंगा एंड यू हैव टू गिव मी वन आंसर टू दिस, व्हाट डू यू थिंक इज द एनवायरमेंटल चेंज बिकॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग। Topic is environmental change because of global warming, not yes. Global warming because of environment change. Topic reverse नहीं है। मैं बताऊंगा what you people were discussing. So मैं एक-एक के पास आ रहा हूँ, बस एक-एक point बताना है आपने मेरे को. And yes, sir, sure, let sir. me see क्या है वो. तो पहले start करते हैं अमर से. अमर कोई एक point बता दीजिए. The best observation जो global warming की वजह से environmental changes हो रहे हैं वो है सर हम लोग का temperature, जो day by day हम लोग का atmosphere increase होता जा रहा है every day temperature, और उसकी वजह से inequality एक imbalance हो रहा है weather को लेकर, weather जैसे कि हम लोग अभी predict नहीं कर पा रहे कभी भी, जो temperature rise है उसी को global warming बोलते हैं। Yes, sir. तो सर उसकी वजह से जैसे कि जो पर्टिकुलर एक ऑब्जर्वेशन हम लोग कर रहे हैं वो चेंज हो रहा है, वो मैं समझ गया, आपने अच्छा पॉइंट दिया, वेदर चेंज, समझ आ गया पॉइंट, राइट। तो मैंने आपको पॉइंट ले लिया, वेदर चेंज हो रहा है उसकी वजह से, नो डाउट। हाँ जी, नेक्स्ट पॉइंट पे मैं जाता हूँ अभी, गायत्री आप बताइए। सर जो एरिया आता जैसे आस पास का जो रिवर के सॉरी जो सी है उसके जो बीच में कुछ आईलैंड है वो आईलैंड सबमर्ज हो रहे हैं, सी लेवल बढ़ रहा है, लैंड सबमर्ज कर रही है। आप हरियाणा की हैं, हरियाणा में कहां सी देख लिया आपने, घग्गर रिवर के आसपास रहती हैं? नहीं सर, हरियाणा से नहीं सर, मैं एक्चुअली में हरियाणा में प्रोडक्टिविटी थोड़ी बड़ी है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, तो मैं पॉइंट दे, मैं राजस्थान से हूं सर। हां तो राजस्थान में सी कौन सा आता है गायत्री? अगर नहीं, जो लक्षद्वीप वगैरह है उसकी बात कर रही थी मैं, लक्षद्वीप वगैरह जो है, अगर कोई लक्षद्वीप वाला आदमी डरे तो समझ आता है। गायत्री तुम क्यों डर रही हो, तुम तो राजस्थान में, हमारे यहाँ बारिश हो रही सर। दैट्स अ गुड पॉइंट, वेरी गुड पॉइंट, बट इट हैज कम फ्रॉम समवन फ्रॉम राजस्थान, दैट इज इवन बेटर। एनीहाउ नेक्स्ट आई गो टू मयंक। मयंक वन पॉइंट फ्रॉम योर साइड। सर जो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से एनवायरमेंट चेंज हो रहा है सर, पॉल्यूशन इंक्रीज हो रहा है, वो कैसे बता सकते हैं आप? सर क्योंकि ये जो टेम्परेचर चेंज हो रहा है वो बेसिकली जो व्हीकल से एमिशन होता है, जो भी मतलब हम व्हीकल्स यूज करते हैं तो एमिशन जैसे गैसेस निकलती हैं तो उनकी वजह से पोल्यूशन इंक्रीज होता है, उससे ग्लोबल वार्मिंग होती है।
यस सर। ग्लोबल वार्मिंग से क्या होता है एनवायरनमेंट चेंज, क्वेश्चन वो है। तुम पीछे की तरफ जा रहे हो। ये कॉज इफेक्ट वाला पॉइंट है, मैं तुम्हें वही समझाने की ट्राई कर रहा हूँ। क्वेश्चन देखो ध्यान से, एनवायरनमेंट चेंज ड्यू टू ग्लोबल वार्मिंग, सर पोल्यूशन हुआ, पोल्यूशन से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग से एनवायरनमेंट चेंज क्या हो रहा है, ये क्वेश्चन है। आगे चलो, एनी दिनेश सर, ड्यू टू द ग्लोबल वार्मिंग द एनवायरमेंटल चेंजेस इज द प्रोडक्टिविटी ऑफ द फर्टिलिटी डिक्रीजेस, दैट्स व्हाई इन फार्मा, इन फार्म, इन फार्मा द प्रोडक्टिविटी ऑफ दिस, दैट्स व्हाई देयर इज अ लॉट ऑफ, एंड आल्सो द ग्लोबल एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इज डिक्रीजिंग पॉइंट आई वांट टू से, हां बट गाइस इट इज इंक्रीजिंग इन हरियाणा, बट सर परसेंट इंक्रीज हुई है, लॉस चल रहा हुई है सर। तो गायत्री किस में एवरेज, किस में डिक्रीज हुआ है, बट सर एज एन एवरेज सर प्रोडक्टिविटी डिक्रीज, जैसे ही ग्लोबल में टेंपरेचर राइज हुआ तो जो पानी थोड़े टाइम के लिए राजस्थान की जो जमीन में रहता था वो जल्दी एवेपोरेट हो जाता है, तो उसकी फसल पे जो पानी मिलता वो कम हो जाता है सर। बट सर वो सब स्पेसिफिक एरिया के लिए होता है ना, यस सर, बट सर स्पेसिफिक, यस सर, बट सर इधर सम स्पेसिफिक एरिया सर पर्टिकुलर, my point is sir agriculture productivity decreases, sir this ma'am is saying that this is for some specific areas sir, but as an average overall the worldwide the productivity of the agriculture I understand productivity decreases, and I can give you the reason also, I'm asking you what is the reason why it decreases, sir due to the direct infrared are coming from the infrared is not, listen, the productivity increases or decreases, even Gayatri's answer is also right, why, because weather pattern is changing, yes, somewhere yes, there's a rain required, is more rain is required, so beneficial kai jagah weather acha ho ja raha hai, now you are seeing lot of rain happening in area like Chandigarh, and then Bangalore mein apne flooding dekha, so what is happening is like when you don't require excessive water for your crop, and if there's excessive water the crop will die, and vice versa, तो लार्जली क्रॉप जो है वो वेदर के साथ सेट होता है, यू नो क्रॉप हैज अ पैटर्न वेदर के साथ, सो व्हेन वेदर विल चेंज क्रॉप विल आल्सो यू नो विल हैव अ पैटर्न, देन क्रॉप के ऊपर इंपैक्ट आएगा उसका, लिंक बैठाओ ना, इट इज वेरी स्ट्रेट लिंक। आनंद व्हाट इज योर टेक सर, इररेगुलरिटी एंड चेंज इन सीजनल पैटर्न, सीजंस पैटर्न, हां दैट इज वेदर पैटर्न चेंजेस, वो तो हमारा पॉइंट हो गया। नाउ सोलंकी सर, लाइफ बिलो वाटर, हां जो बायोडाइवर्सिटी लाइफ बिलो वाटर है ना, मतलब जीव जल जीव सब उस पे इफेक्ट आ रहा है, बोला वो कैसे आ रहा है, वो कैसे आ रहा है सर, मतलब ये जो अभी जो ये मतलब होगा तो पोल्यूशन से ही होगा, अभी जो मछलियां उनको तो पता भी नहीं है ग्लोबल वार्मिंग कुछ चीज चल रही है, मछली को नहीं पता लग रहा, अभी वो मजे ले रही है पूरा। सर सोलंकी सावन के पॉइंट को मैं क्या कहना चाहूंगा कि जो कार्बन डाइऑक्साइड जैसे आ रहा है वाटर में ऐड हो रहा है तो उसकी वजह से एसिडिटी बढ़ रही है वाटर की, सैलिनिटी बढ़ रही है, तो उसकी वजह से इकोसिस्टम में चेंज हो रही है। आपने एक टर्म सुना होगा एसिड रेन, सुना है क्या? यस यस एसिड रेन, वो क्रॉप भी मारता है, एसिड रेन जो होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से होता है, और पॉल्यूशन से ग्लोबल वार्मिंग उससे वो सारा चीज रिलेटेड है। ग्लेशियर्स बहुत जल्दी मेल्ट हो रहे हैं, जिससे कि सर जो अपना ड्रिंकिंग वाटर है वो खत्म हो रहा है, स्कैर्सिटी आते जाएगी समय के साथ। और उससे क्यों ड्रिंकिंग वाटर क्यों खत्म होगा ग्लेशियर के पिघल जाने से? सर मतलब वो फ्रेश वाटर होता है सर, मतलब ऐसे वाटर तो बहुत है बट वो फ्रेश वाटर होता है सर। ऑल्सो सर अर्थ सर मोर इनहैबिटेबल बन रहा है बिकॉज सर बेसिकली ऑक्सीजन का कंटेंट चेंज होते जा रहा है एटमॉस्फेयर में। ये बहुत अच्छे वैलिड पॉइंट दिया है आपने, ग्लेशियर की तरफ लेके गए आप इसको, और ऑक्सीजन का कंटेंट, कार्बन डाइऑक्साइड का कंटेंट बढ़ रहा है वो तो समझ आता है, क्या ऑक्सीजन का मतलब ऑक्सीजन का सर अगर कॉन्टेंट अगर कम होगा तो प्रॉब्लम है ही, बट ज्यादा होगा तो सर मतलब कंबशन वो सब भी आग लग जाती है जंगल में, तो ऑक्सीजन दोनों में प्रॉब्लम है। ये बोल रहे हैं सर अगर मतलब जैसा है वैसे ही रहे वो, मतलब कम हो या ज्यादा हो वो दिक्कत है। आप मेरे को ये बताइए कि क्या ऑक्सीजन भी कम हो रही है? कार्बन डाइऑक्साइड तो बढ़ रही है समझ आता है, बट ये इसका प्रूफ है कि ऑक्सीजन बढ़ रही है या कम हो सर, रही मतलब ओवरऑल तो सर अगर कोई गैस बढ़ेगी तो कोई गैस का वो वॉल्यूम लेगी ना? नहीं ऐसा क्या है, ये कोई डाल्टन लॉ थोड़ी चल रहा है एनवायरमेंट में सर, आपको जब तक कन्फर्म बोलो या तो कन्फर्म है तो बोलो, अगर नहीं कन्फर्म है तो फिर गलत हो सकता है ना यार।
ऑक्सीजन क्यों कम होगी वो उसका रीजन आपको ये तो क्लियर है तो बोलो अदरवाइज मत बोलो राइट। अच्छा अब कोई छूट गया आप में से, किसी ने बोलना छोड़ दिया? हाँ प्रदीप यार बोल। फ्लोरा और फौना का इंस्टिंक्शन हो रहा है सर। हाँ जी बहुत सारे एनिमल्स और बहुत सारे जो पेड़ पौधे हैं वो सर एक्सटिंक्ट हो रहे हैं धीरे धीरे। यस तो जो रिलेशन बना हुआ फ्लोरा फौना में और एनिमल्स के ऊपर भी आप लोगों ने, अभी तो मेरे को किसी ने नहीं बोला लेकिन बीच में डिस्कशन में एनिमल्स के ऊपर बात की है आपने। हाँ प्रदीप ने बात किया था एनिमल एक्सटिंक्शन की बात प्रदीप ने किया था कि एनिमल के ऊपर भी इम्पैक्ट इसका पड़ रहा है, फ्लोरा फौना का बैलेंस खराब हो जाता है और ह्यूमन बींग अपने बारे में सोचता है हमेशा, व्हाट अबाउट द एनिमल्स, उनके ऊपर भी इम्पैक्ट है इसका। अच्छा अब मैं दो तीन चीज तुम्हें बोलूंगा, जैसे आपने कई बार गलत डायरेक्शन में ले जाते हो, जैसे दिनेश ने इसको गलत डायरेक्शन में, दिनेश आज आपने बोला है अर्लियर यू वर नॉट स्पीकिंग, टुडे यू हैव पार्टिसिपेटेड, दैट इज अ गुड थिंग। मैंने बताया था कि तीन स्टेज होती है जीडी में, पहली जब आप बिल्कुल नहीं बोलते हो साधु बन के बैठे रहते हो, दूसरे में कि तुम वो बन जाते हो बिल्कुल बोलना स्टार्ट कर देते हो, तीसरा जब बोलना स्टार्ट करते हो तो लेकिन ढंग की बात नहीं बोलते। तुम दिनेश उस स्टेज में आ चुके हो अभी, दैट इज अ गुड थिंग फॉर यू। आज तुमने बोला ढंग की बात नहीं बोला, मैं बताऊंगा कैसे। अब तीसरी स्टेज आएगी जिसमें तुम ढंग की बात भी बोलोगे। सो दिनेश यू सेड दैट ओजोन लेयर डिप्लेशन इज ड्यू टू ग्लोबल वार्मिंग, एनी साइंटिस्ट विल टेल यू यू आर सो रॉन्ग, ओजोन लेयर डिप्लेशन इज नॉट बिकॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग, दैट इज बिकॉज ऑफ क्लोरीन, क्लोरीन किल्स द ओजोन एक्चुअली एंड देयर इज अ रीजन रेफ्रिजरेंट में क्लोरीन यूज नहीं होता, कार्बन डाइऑक्साइड डज नॉट हार्म ओजोन, क्लोरीन हार्म्स ओजोन एंड ओजोन इज डिप्लीटेड बिकॉज ऑफ क्लोरीन एंड दैट इज द रीजन वी स्टॉप्ड यूजिंग द क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, वी स्टार्टेड यूजिंग द अदर टाइप ऑफ रेफ्रिजरेंट्स। सो ओजोन लेयर डिप्लीशन इज एंटायरली अ डिफरेंट थिंग एंड इट इज नॉट अ प्रॉब्लम फॉर ह्यूमन बीइंग नाउ बिकॉज हमने उसका सोल्यूशन ढूंढ लिया है, इट्स लॉन्ग गॉन अप, अब ओजोन लेयर डिप्लीशन इज नॉट अ प्रॉब्लम। तो जब आपने डिस्कस किया वो आपके नंबर काट लेगा इस पे, इसी पॉइंट पे। सो you said diseases are there because of ozone layer depletion, infrared radiation will come in, infrared radiation ozone layer you took entirely different direction, that is not related to global warming, so yeah that point was not valid point from your side. Mayank said temperature rises and rain pattern, deforestation also is there, so you need to make a link. When you said deforestation is a climate, this is a pattern change, understand, but how you make a link? Global warming is leading to weather change. Weather change is leading to different pattern of weather, you know. And because of that, rain is not happening some places. Maybe La Nino, El Nino. Have you heard about these terms? La Nino, El Nino, suna hai tum logon ne? La Nino, solo number mil jate tumhe agar bol dete tum. La Nino, El Nino, weather. Wohi to hai climate change. Wohi to hai, sorry, environmental impact. Kya hai? Global warming se kya ho raha hai? Pattern change ho raha hai. सी का वाटर जो हॉट वाटर स्प्रिंग लॉन्ग कोल्ड वाटर सी है उसको वो चेंज हो रहा है, ग्लेशियर्स आर मेल्टिंग, सी का देयर इज एवरेज टेम्परेचर, इफ यू गो इनटू ज्योग्राफी यू विल फाइंड ला निनो एल निनो हैज इंपैक्ट ऑन इंडियन मॉनसून पैटर्न आल्सो। इंडिया में मॉनसून इज द 2-3 मंथ्स में रेन होता है एंड एंटायर इंडिया वी डोंट हैव इरिगेशन राइट, वी डोंट हैव इरिगेशन फैसिलिटीज, वी डिपेंड अपॉन मॉनसून एंड इंडिया इज अ फार्मिंग कम्युनिटी, सो सेकंड मोस्ट पॉपुलस नेशन which is the India, depends upon, you know, poorest section is farmer, they depend upon monsoon and monsoon is getting affected. India, world's most populated nation, that is China, Gobi Desert is expanding, jo unka desert hai, that is expanding, I sent you that yesterday. China, India, you see the developed countries, Australia, forest fires are there, who stopped you from giving these examples, tell me that. And I'm not telling you anything new. You people are knowing it. Monsoon pattern change हो रहा है सर। कल मैंने एक डेजर्ट का भेजा था तुम्हें गोभी का, वो कैसे एक्सपेंड हो रहा है? फिर ऑस्ट्रेलिया में आग लग रही है, कहीं और आग लग रही है, भाई मॉनसून पैटर्न चेंज कर दो, डेजर्टिफिकेशन बढ़ा दो, आग लगा दो कहीं पे, एग्जाम्पल दो ना यार। तुम लोग ऐसे डिस्कस कर रहे हो जैसे एग्जाम्पल के बिना नहीं करना ना उसको, स्टार्ट गिविंग द एग्जाम्पल्स and your points will become very very relevant. Stick around the topic, give the relevant point. Sir, global warming से जो फॉरेस्ट है फायर हो गई, फॉरेस्ट फायर इज द एनवायरमेंटल इंपैक्ट, मॉनसून का पैटर्न चेंज हो गया, ला निनो अल निनो आ गया सर, डन, वेरी गुड सर। डेजर्ट बढ़ रहा है, डेजर्ट इंक्रीज हो रहा है, चाइना में इंक्रीज हो रहा है, दैट इज द पैटर्न। जो डेवलप्ड कंट्रीज है वहां आग लग रही है, टेम्परेचर बढ़ जा रहा है सर, बहुत ज्यादा टेम्परेचर बढ़ जा रहा है, बिल्डिंग कोलैप्स कर जा रही है,
सो दीज ऑल थिंग्स यू कैन से एनिमल के ऊपर इम्पैक्ट हो रहा है. सो यू गाइस हैव गिवन दीज ऑल दीज पॉइंट्स एंड यस आनंद ऑल्सो सेड एनिमल इंस्टिंक्ट्स. मयंक टॉक्ड अबाउट दिस रेन पैटर्न. दिनेश टुक इट इन द रॉन्ग डायरेक्शन फर्स्ट. गायत्री ने अच्छे पॉइंट्स दिए थे सी लेवल के साथ एक रिलेटेड दिया था उसने. एंड गायत्री यू कुड हैव गिवन एग्जांपल्स. सी लेवल इज इंक्रीजिंग. यू टॉक अबाउट दिस यू नो लक्ष्मी. हाँ एंड देन इवन बांग्लादेश. बांग्लादेश इज अ वेरी पॉपुलेटेड नेशन एंड सी लेवल इज सो बांग्लादेश में वो प्रॉब्लम आ रहा है. सो ऑल दिस पॉइंट फ्रॉम माई साइड. आई थिंक दिस इज हाउ इट शुड हैव बीन डन. तो टॉपिक अच्छा था और यू कुड हैव गिवन ऑल दिस पॉइंट्स. स्टिक अराउंड द टॉपिक. मेनी टाइम्स यू वर टेकिंग द रिवर्स पॉज इफेक्ट में तुम कंफ्यूज हो रहे थे. देखो एनवायरमेंट चेंज बिकॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग दैट वाज द टॉपिक. सो यू स्टिक अराउंड दैट एंड यू शुड हैव सेड अबाउट दैट ओनली. दैट थिंग ओनली यू शुड हैव स्पोकन. सो आई थिंक टुडे ऑलमोस्ट एवरीबॉडी पार्टिसिपेटेड एंड गायत्री आई थिंक दिस वाज फर्स्ट. गायत्री कुड स्पीक. अमर वाज टॉकिंग. दिनेश हैज कम टू वन लेवल. तेजस यू आर स्टिल टू पुश इट थ्रू. तेजस यू आर टू स्टिल पुश. यू हैव टू एंटर. आदित्य हैज गिवन वैलिड पॉइंट्स. सोलंकी योर ऑडियो सिस्टम वाज नॉट वर्किंग. Pradeep has participated and Mayank speaks. That is not a problem. Anand has also spoken. So Anand, Mayank, Amar, they have spoken. Gayatri ki participation was good. Gayatri can easily enter. Not a problem. I did not find her facing any problem. She can speak. So Gayatri, try to enter more. Try to introduce. Try to conclude. These are the things from my side. Anything you want to ask now or tell? सर यहाँ पे जो टॉपिक था एनवायरमेंटल चेंजेस ड्यू टू ग्लोबल वार्मिंग, तो यहाँ पे हम लोग कॉजेज और सॉल्यूशन पे बात कर रहे थे. तो ये मतलब ये वैलिड था सर यहाँ पे डिस्कस करना सॉल्यूशन पार्ट. हम लोग यहाँ पे एनवायरमेंटल चेंज पे बात करना चाहिए. हां सी सी यू कैन ऑलवेज ऐड सर्टेन थिंग्स विदाउट चेंजिंग द मेन थिंग. यहाँ पे मतलब मेजर टॉक यहाँ पे सॉल्यूशन और कॉजेज पे चला गया और कुछ ही पोर्शन रहा था एनवायरमेंटल चेंज. काम की बात वही थी जो हमने लास्ट में डिस्कस की. एक एक पॉइंट वो है काम की बात एंड स्टिक अराउंड दैट. वहां पे पॉइंट देखो जो ऑब्जर्वर है मैं एक ऑब्जर्वर हूँ और मैं बहुत अटेंटिवली सुन भी नहीं रहा होता हूँ कई बार तुम्हारी बात. कुछ और काम भी चलता रहता है. वहां पे चार पांच लोग बैठे होते हैं और उनका काम देखना ही होता. तो मान के चलो दे विल लिसन टू यू वेरी वेरी अटेंटिवली. नो व्हाटएवर यू से दे लिसन. सो इफ यू टॉक रेलिवेंट थिंग्स यू विल गेट द मार्क्स फॉर श्योर. एंड इफ यू टॉक इररेलेवेंट डेविएटेड नॉट यू विल नॉट गेट द मार्क्स. ये मान के चलो. इसलिए रेलिवेंट टॉकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. The person who is talking is taking more and more part in this discussion, but is not giving relevant points. So you you tell him that Pradeep, I think you are deviating from the topic, and I think the topic is this. I told you many times. This is a thing you can say. ये तो वैसे भी आप दो चार बार बीच में बोल दोगे तो वो सही होगा क्योंकि students deviate. वो तो आँख नाक बंद करके तुम बोल देना. I don't think you are friends talking about the topic given is environment change due to global warming. So let's talk about the topic. You understand? And most of the time students will be talking something else only that you will observe that is there. वो deviate कर जाते हैं. अगर को बोलता कोई चुप ही नहीं हो रहा है. बोल रहा है उसको बोलो ये चीज. I think Amar you are deviating from the topic. Topic is not this. Topic given is this. So let's आपको इसके लिए बोलना अच्छा नहीं लग रहा था. I tell you know my first video was even if you don't know anything how to participate in GD. That is the topic, right? That is my video. Now, in that, I told you only these things that if you know nothing, suppose there is a topic XYZ, you don't know that, then starting line should be like this. Friends, the topic given to us today is XYZ. In my opinion, this is a really good topic. Now, who will say it is not a good topic? Can anybody say it is not a good topic? So, friends, this is a really good topic, and I'm very sure all of us will participate in the discussion and will come out with the really good points. So, friends, I think we should classify this topic into certain verticals in which we should discuss it. So now I request each one of you to give your contribution and let's start discussion. Did I say anything about XYZ? But the way I said looks like ki bhai sahab isne start maar diye bahut acha opening kar di isne. I have not said anything about it. And then you be silent. Let them talk about XYZ. Then you say, I don't think Dinesh, we are talking about the topic. I think we are deviating from the topic. Let's come to the topic given is XYZ. And then again you be silent. And this is the way you will pass it. You can never fail. I don't understand why somebody will fail in GD. And I'm not sure this because if you speak this, you need not to have knowledge actually. Yes. And I tell you, I never prepare before telling you something GD or before telling you the topic. I never prepare because I know GD is not about knowledge.
and students think that we have to study Hindu or pata nahi whatever they say, we have to study this newspaper, that newspaper. It's not required. You need not to have knowledge. Basic thing is required, which all of you know, and accordingly you have to participate. So just certain thumb rules, certain cracks you remember, you should know how to stop somebody from saying. And like asking question, like somebody is saying something like that, somebody said deforestation. The moment you heard deforestation, bola usne, you could have asked, okay, Mayan, can you tell how deforestation is one of the impact, how do you think global warming leads to deforestation? And I'm very sure Mayan cannot explain it. Number aapko mil jate hain uske. Yo, what a wonderful question he asked. He made him silent. Because asking question, it's not silent, no? Answering mein dam lagta hai. Question thodi lagta hai. You ask question and you can very smartly get good marks. I tell you that. You can get that. That is what the group discussion is all about, right? So be smart in GD and use these tricks and you will score really good in that. और अच्छी बात ये कि IOCL में तो ऐसा कुछ नहीं होगा. IOCL में जब तुम जाओगे लोग बोलेंगे नहीं, तुम्हें बोलना पड़ेगा भाई साहब आप भी बोल लो नहीं तो बाहर निकल जाओगे. ऐसा हुआ है लास्ट टाइम, ऐसा हुआ है मेरे को. स्टूडेंट ने आके फीडबैक दिया कि सर इंट्रोडक्शन मैंने कर दिया, अब फिर कोई नहीं बोला, फिर मैंने दो लाइन और बोल दी, फिर कोई नहीं बोला, फिर मेरे को लगा मैं क्या करूं यार, कितना बोलूं यार. फिर मैंने कंक्लूजन भी कर दिया, मैंने बोला भाई तुम भी बोलो, मरमरा जाओगे, मोर बाहर निकल जाओगे. People will not say anything. They will come, they will sit and then go out. And they know it is suicidal. They know, student know it is suicidal. But I tell you, if you do not have practice, you cannot do anything. You cannot do anything. So, वहाँ पे आपको जितने बच्चे देख के आ रहे हैं उनसे पूछ लो. Out of 7-8 students, 2-3 will not speak at all. So, for observer, it is very easy to eliminate. 2-3 जिन्होंने नहीं बोला, काटा लगाओ. ये तो गए बाहर. अब फिर जो बाकी बच गए, उनमें से 2-3 को निकालना है उन्होंने बस. वो उनको पता लग जाता है. सो इट इज वेरी इजी फॉर देम एक्चुअली. इवन फॉर मी यू नो आइडेंटिफाइंग 3-4 students फॉर नेक्स्ट राउंड इज इजी फॉर मी. और वहां पे क्या होता है, जीडी में आप आउट, जीटी में आउट, इंटरव्यू में आउट, ऐसे होता है, स्कोर होता है उसका. नहीं ये जीडी नहीं कर पाया इसको काट दो. फिर एंड में जब बनती है लिस्ट बनती है तो आपके नाम के सामने लिखा होता है जीटी नहीं, इंटरव्यू नहीं, समथिंग लाइक दैट. जीडी यस, जिसमें यस होगा उसमें नंबर मिलेंगे, जिसमें काटा लगे उसमें नंबर नहीं मिलेंगे. काटा लगे बाहर की बात कर रहा हूँ. सो दिस इज एलिमिनेटिंग, यू अंडरस्टैंड. सो एलिमिनेट मत होना आप, राइट? दैट इज यू नीड टू टेक केयर ऑफ दैट. डू इट व्हाट आई टोल्ड यू, फॉलो दोस एंड देन इट इज अ थिंग. एनीथिंग यू वांट टू आस्क सर? अभी के रिसेंट एक्सपीरियंस में किसी के साथ ऐसा हुआ है कि मतलब वही बोल रहा है और बाकी? हाँ हाँ, बहुत. आप ले लो फीडबैक किसी की भी. Students as of now are not giving feedback. That will happen with you also. When you go to all three, students will not speak. एक तो सर आपका फ्रेंड था जो 3 महीने पहले हम लोग का दिया था, वो EIL का इंटरव्यू में जीडी के लिए गए थे, तो वही मेरे को फोन करके बोल रहे थे कि 8 लोग बैठे थे और 7 लोग कुछ बोल ही नहीं रहे थे. तो वो फिर सब बोलने लगे थे, बोलिए क्या बात है. I tell you that you will face that point there. They will not speak anything. आपको तरस आ जाएगा, आपको लगेगा यार इसको बोलने से, बोल ले ना यार तू भी बोल ले भाई, फेल हो जाएगा. आप बोलते हैं उसको ऐसा, स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर मैं तो मैंने बोल लिया सारा, मैं सेटिस्फाई हो गया, फिर मेरे को लगा इस पे तरस आ गया, मेरे को लगा इसको बुलाऊं, मैंने बोला भाई तू बोला ही नहीं सर मेरे को. स्टूडेंट कॉल मी टू आस्क मी, आई इंट्रोड्यूस, आई कंक्लूडेड, आई स्पोक. ऐसा तो नहीं उसको लगेगा मैं बहुत ज्यादा बोल रहा था, बिकॉज नोबडी एल्स वाज स्पीकिंग. ऐसी सिचुएशन आती है, राइट? सर एक क्वेश्चन था मेरा. यस सर. सर जैसे IOCL के लिए जीडी के लिए जा रहे हैं, तो सर जैसे कोई टॉपिक हो जाता है और वहां पे ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि हमें ONGC वगैरह या फिर किसी और का एग्जांपल देना पड़ रहा है, तो सर वहां पर ये एग्जांपल दे सकते हैं या फिर नहीं? देखो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की तुम्हें क्रिटिसिज्म नहीं करना चाहिए. प्रेज में कभी कोई कुछ नहीं बोलता, क्रिटिसिज्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्रिटिसिज्म इज एलिगेशन. यस सर. ये इस चीज का ख्याल रखना अगर कभी करना पड़ जाए, राइट? ओके सर. ओके चलो, आई टेक लीव ऑफ यू नाउ.